स्वागत है दोस्तों हमारे YouTube चैनल पर और आप देख रहे हैं अनोखा माइंड। तो आज हमारे पास मौजूद है एक HP का प्रिंटर जिसे हम काटने वाले हैं एंगल ग्राइंडर की मदद से और देखने वाले हैं कि उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती है। तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए। तो ये रहा वो प्रिंटर जिसे हम काटने वाले हैं इस मशीन की मदद से। तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं। तो इसको यहाँ से काटना थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि यहाँ है स्कैनर का ग्लास, इसलिए हम इसे साइड से काटने की कोशिश करते हैं। तो फाइनली कड़ी मेहनत के बाद ये जो प्रिंटर है ये हो चुका है ओपन। तो ये है इसका स्कैनर, इसे रखते हैं साइड में और दिखा देंगे इसके अंदर क्या है। तो यहाँ पे लगा हुआ है इसका मदरबोर्ड और ये इसका कार्ट्रिज। यहाँ पे और भी मदरबोर्ड है लेकिन, और ये जो है ये है मोटर और इसमें लगा हुआ है कुछ पिनियम जो पेपर को खींचता है आगे और पीछे। तो इसका जो कार्ट्रिज है इसे हम निकाल लेते हैं। और इसे रखते हैं साइड में, बाद में इसको भी काट के दिखाएंगे इसके अंदर क्या होता है। तो ये है इसका कार्ट्रिज, ये है ब्लैक वाला और ये है कलर वाला। इसमें जो है 3 कलर डाला जाता है। तो इसे भी ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर का राज क्या है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। पहले इसे हम हैमर से मारने की कोशिश करेंगे, अगर ये टूट गया तो सही है, नहीं तो फिर हमें जो है ग्राइंडर मशीन से इसको ओपन करना पड़ेगा। चलिए फिर पहले ये जो ब्लैक वाला है इसे तोड़ते हैं। ओह माय गॉड। तो आप देख सकते हैं ये है स्पॉन्ज जो कलर को सोख लेता है, ये है ब्लैक वाला। और ये जो चीज़ आपको दिख रहा है इसके अंदर, हम तो सुने हैं कि इसके अंदर जो है 24 से 25 हज़ार नोजल होता है यहाँ पर। तो इसे साइड करते हैं और ये जो कलर वाला है इसे खोल के देखते हैं। देख सकते हैं। तो बस यही सभी रहता है एक प्रिंटर के अंदर। और ये है इसका नोजल। तो ये है उस प्रिंटर का स्कैनर। तो चलिए इसे खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या है, ये किस तरह से स्कैन करता है। तो पहले खोलते हैं इधर से। तो यहाँ पे जो बटन होता है वो यहाँ लगा हुआ है और बस कुछ है ही नहीं इसमें। रखते हैं साइड में और अब इसे देखते हैं। तो ये इसका स्कैनर लगा हुआ है, स्कैनिंग सिस्टम। इसलिए इसे अब ओपन करने की कोशिश करते हैं। ये कहाँ से ओपन हो जाएगा, ये यहाँ से। ओह माय गॉड, ये ओपन हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका स्कैनर किस टाइप का है। ये तो अब कोई काम की चीज़ नहीं है, तो इसे हम तोड़ लेते हैं। और ये इसका स्कैनर, यहाँ पे शायद एक मोटर लगा हुआ है। और ये है इसका स्कैनर। यहाँ पे लाइट भी होनी चाहिए लेकिन कहाँ है इसका लाइट। तो बस यही चीज़ है स्कैनर के अंदर। यहाँ पे लगा हुआ है ग्लास, इसे तो हम ब्रेक नहीं करेंगे क्योंकि ये खतरनाक हो सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर से एक लाइक कीजिएगा और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप तक बहुत ही जल्द पहुंच जाए। मिलता हूं किसी दूसरी जबरदस्त आइडिया के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।